कलकत्ता के छोटे से गली में मुकेश ने अपना नया ठेला लगाया। चिकन बिरयानी और मंचूरियन कॉम्बो ओनली 50 रुपीज। धीरे धीरे करके वो बहुत फेमस हो गया। उसी गली में रामू, जो बहुत पहले से काम करता था और चिकन बिरयानी बेचता था, उसे ये बात अच्छी नहीं लगी। उसके दुकान पर कोई भी खाने नहीं आता। बस 50 रुपए में चिकन बिरयानी और मंचूरियन कॉम्बो, कहीं नहीं, बस यहाँ कोलकाता की बेस्ट चिकन बिरयानी, बस मुकेश बाबू के यहाँ। वाह भाई, इतने स्वादिष्ट खाना, वो भी बस 50 रुपए में। मैं अपने सारे दोस्तों को यही लेके आऊंगा। एक दिन दो दोस्त आके रामू की दुकान पे, भैया, ये मुकेश की बिरयानी की दुकान कौन सी है? ओड़ी बाबा, यही तो है भैया, आइए बैठिए, क्या खाएंगे? सुना है आपका चिकन बिरयानी कॉम्बो बहुत फेमस है, वो भी 50 रुपए में, वही खिला दीजिए। तभी मुन्ना वहां आता है। और रामू कैसा है? तेरे यहाँ तो भीड़ नहीं है, वही मुकेश की दुकान पे काफी भीड़ लगती है। क्या तुमने हमसे झूठ बोला? तुम मुकेश नहीं हो? वो दो दोस्त उसे पीट कर निकल जाते हैं। वाह भाई, तुझे तो बच्चे पीट कर चले गए। चुप करे थाको, खी खी करता है। इस मुकेश को ठिकाने लगाना होगा। ऐसा काला जादू करूंगा, उसके वजह से मेरा धावा पूरा चौपट हो गया। चल रामू, तू कर सकता है, तू ही है कोलकाता के सबसे बड़ा डॉन। रामू और मुन्ना मुकेश के ठेले पर पहुंचते हैं। ओ माँ गो, ये तो आधा कोलकाता इसकी चिकन बिरयानी खाने आता है। रामू के दिमाग में एक आइडिया आता है। रामू मुकेश से एक प्लेट चिकन बिरयानी मंचूरियन लेता है और खाने लगता है। वाह दादा, ये कौवा बिरयानी तो बहुत टेस्टी है, खूब भालो खूब भालो। इससे टेस्टी कौवा बिरयानी तो मैंने कभी नहीं खाई। तभी सारे कस्टमर्स अपनी प्लेट्स नीचे फेंक देता है। क्या? मैंने कौवा खा लिया, क्या इसमें चिकन नहीं है? भगवान, मुलायम मुर्गी के बदले काला कौवा, छी छी। नहीं नहीं, ये तो चिकन बिरयानी ही है, कौवा तो काला होता है। क्या आपकी बिरयानी काली है? हाँ देखो, मेरी तो है, देखो देखो ये काली कौवा बिरयानी। लेकिन बा मुकेश, क्या आइडिया लगाया। 50 टाका में चिकन के नाम पे कौवा बिरयानी दे रहे हो तुम तो मुकेश अंबानी निकले। रामू, तुझे तो मैं कौवा बना के उड़ाऊंगा। सारे कस्टमर्स अब रामू की दुकान में आके चिकन बिरयानी खाते हैं। रामू और मुन्ना एक दिन, देखा मुन्ना, कैसे मैंने मुकेश का ढाबा बर्बाद किया है। अब मैं सच में कोलकाता का चिकन बिरयानी किंग हूँ। चिकन बिरयानी की कौवा बिरयानी दादा, तुम तो ग्रेट हो। ये लोग इतने भोले हैं, मैंने इतने दिन से इनको कौवा बिरयानी खिला रहा हूँ। उस दिन मैंने बिरयानी में काला रंग मिला के सबको ये कह दिया कि मुकेश कौवा बिरयानी बेच रहा, तभी बेचारों ने मेरी बात मान ली। मुकेश दूर खड़ा होके उनका वीडियो बना लेता है। अगले दिन पुलिस ऑफिसर रामू के ठेले पे आते हैं। और रामू, सुना है तुम कौवा बिरयानी बहुत टेस्टी बनाते हो। ना दादा, कौवा बिरयानी नहीं, चिकन बिरयानी। लेकिन तुम तो इस वीडियो में कह रहे हो कि तुम कौवा बिरयानी बेचते हो। रामू वीडियो देख के घबरा जाता है। उड़ी बाबा, ये वीडियो तुम्हारे पास कहाँ से आया? चलो जेल में, आज मैं तुम्हारी बिरयानी बनाता हूँ।